फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल ऑल टिप्स। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो पर मैं एक ऐसा रिव्यू लेकर आई हूँ जो मैं खुद बहुत ही खोलने के लिए बेकरार हूँ। देखने के लिए कैसा आया है मेरा जो मैं ऑर्डर किया था ऑनलाइन। सो फ्रेंड्स, अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आया है। मुझे मिल ही गई और मैं ये बहुत दिनों से सर्च कर रही थी कैसा कौन सा प्रोडक्ट अच्छा है। तो मुझे ये प्रोडक्ट भेगा का प्रोडक्ट ही बहुत ही बढ़िया मिला और इसका रिजल्ट भी बहुत ही बढ़िया सा है। सो फ्रेंड्स, इसकी प्लेट भी दोनों तरफ ही है जो बहुत अच्छी है और ये कुछ अलग सा दिख रही है मुझे। यहाँ से लॉक हो जाती है और यहाँ से ओपन हो जाता है, खुल जाता है। और इसका जो स्विच है ऑन ऑफ, ये अंदर से ही है, यहाँ से ऑन होता है, यहाँ से ऑफ होता है। सो फ्रेंड्स, सब कुछ मैंने रिव्यू पर दिखा दिया। अभी मैं क्रैम्पिंग करके आप लोगों को दिखा रही हूँ। यहाँ ऑफ है, ये ऑन है, तो मैं अभी ऑन कर देती हूँ। ये ऑन हो गई। सो फ्रेंड्स, ये अभी हीट हो गई है पूरी। सो मैं अभी क्लिपर करके आप लोगों को दिखाता हूँ थोड़ा सा हेयर। मैंने पहले ही सीरम लगा कर रखी हूँ। मैं हेयर पर सीरम हर दिन ही लगाती हूँ, तो आप लोग भी जब क्लिपर करें तो आप सीरम थोड़ा सा लगा कर ही करें। हाँ, बहुत ही बढ़िया सा बन गई है। ये वाला क्या था जो आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से क्रीम पर हो गई है। कुछ कैप्स रखिएगा जब आप लोग क्रीम पर
करोगी तो थोड़ा सा गैप्स रखना चाहिए। बहुत ही बढ़िया बन गई है और ये बहुत ही मतलब ब्राइडल लुक जो होता है बहुत ही बढ़िया सा देता है। और पार्टी वगैरह जो जहाँ पर भी आप लोग जाते हैं तो बहुत ही इजी से अपना हेयर स्टाइल बना सकते हैं। और ये पतले हेयर पर बहुत ही अच्छा लुक देता है। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से क्रीम पर हो गई। सो फ्रेंड्स, फाइनली ये जो लुक आप लोग देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया लगा मुझे। सो आप लोगों को वीडियो मेरा कैसा लगा एक कमेंट्स पर ज़रूर बताइएगा। और अभी तक मेरा चैनल आप लोग सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।